इस वीडियो में हम न्यू आर्टिगा गाड़ी जो आई है उसमें ब्लोअर की कंप्लेंट है, ब्लोअर खोलेंगे और फिट करेंगे, वो आप इस वीडियो में देखोगे। हेलो गाइस, ये हमारी न्यू आर्टिगा गाड़ी है। न्यू आर्टिगा गाड़ी में कस्टमर की मेन कंप्लेंट है कि ब्लोअर नॉइज़ की कंप्लेंट। ब्लोअर नॉइज़ चेक करने के लिए इसकी इग्निशन ऑन करेंगे हम। ये हमारा इग्निशन ऑन है और यहाँ से घुमाएंगे और इसमें ब्लोअर की हल्की हल्की नॉइज़ की प्रॉब्लम है। वो लीफ आ जाते हैं, उसकी वजह से आती है ब्लोअर की नॉइज़ कंप्लेंट। वो कैसे खोलें आओ वो आप इस वीडियो में देखोगे। सबसे पहले हमें ये हमारा लट्टू पेचकस होता है, इसको मूव कर लेते हैं। ये रहा हमारा एसी फिल्टर, एसी फिल्टर भी खोल ही लेते हैं। ये एसी फिल्टर खुल चुका है हमारा, ये एसी फिल्टर खुल चुका है। ये रहा हमारा एसी फिल्टर, पुराना वाला है हमारा। नया वाला होता है हमारा 375 रुपये का। इसको जड़ करते हैं और हमारे यहाँ पे 3 पेचकस 3 स्क्रू लगे रहते हैं। ये हमारा, इसके लिए सबसे पहले गेट खोल के और हमें ये खोलना पड़ेगा। फेंटर लाइनिंग की है न्यू आर्टिगा गाड़ी में, ये खोलनी पड़ेगी। ये खोल लेते हैं, ये क्लिप खोल लेते हैं। हमारा खुल गया, ये भी खोल लेते हैं। ये खुल चुका है, देखो न्यू आर्टिगा गाड़ी में दे रखा है। और सबसे पहले ये कपलर निकालना है, ये कपलर दबाना होता है। ये दबा लिया, फिर उसके बाद 3 ये स्क्रू होते हैं। एक ये रहा और एक ये रहा और एक ये रहा। 3 स्क्रू खोल लेंगे, लट्टू पेचकस की सहायता तो खोल लेंगे हम। जल्दी जल्दी खोलेंगे। ज़्यादातर इसमें धूल मिट्टी ज़्यादा कण हो जाते हैं, इसकी वजह से खोलना पड़ता है। इसको लूज कर लेते हैं बस। हेलो भाई, इसमें अब ब्लोअर फिटिंग करेंगे हम। ब्लोअर कैसे लगाएं, न्यू आर्टिगा गाड़ी हमारे पास, इसमें कैसे लगाएंगे आप वो देखोगे। ये रहा हमारा ब्लोअर। सबसे पहले हमें ये डायरेक्शन रखना है, उससे पहले हमारा ये साइड मिलाना पड़ेगा। ये साइड हम लगाएंगे, इधर की साइड यहाँ लगाएंगे। ये साइड इसको देख के लगाएंगे और 3 स्क्रू इसमें लगेंगे, जो आप देखो इस वीडियो में। तीन स्क्रू लगेंगे, ये वाले स्क्रू हमारे। दूसरा स्क्रू हमारा, ये तो फिर हमारे यहाँ लगे। तीसरा स्क्रू हमारा लगेगा। लट्टू पेचकस की सहायता से, इस स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोलेंगे, टाइट करेंगे। टाइट कर लेते हैं जल्दी जल्दी।
ये हम कपड़ा लगाएंगे। ये कपड़ा हमारा ये बैठ चुका है अच्छी तरह, देख लेंगे बाद। उसके बाद हम ये कवर लगाएंगे। ये कवर लगाने के लिए ये और ये यहाँ फंसाएंगे और यहाँ पर हम यहाँ टेप लगाएंगे। ये हम यहाँ क्लिप लगाएंगे। ये हमारा क्लिप कर चुका है। अभी इस वाले से रख लेंगे ये हमारा। और फिर इसके बाद नया ऐसी फिल्टर डालेंगे। ये हमारा नया ऐसी फिल्टर। चलो जल्दी से फाड़ लेते हैं इसको। नया ऐसी फिल्टर फाड़ लेते हैं जल्दी से। ये रहा हमारा आपका साइन ऊपर रखेंगे। आपका साइन ऊपर की साइड डालेंगे और ये वाला लॉक नीचे कर देंगे। और उसके बाद हम मेरा स्लॉट देखेंगे। मेरा स्लॉट वापस करके इधर रख देंगे। ये हमारा ओके है। एक बार डोर चेक कर लेंगे, साउंड है ही नहीं है दोबारा। ये देखो अब कोई साउंड नहीं है इसमें, अब ओके है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके आप तक।